जब एक शीशा अच्छा होता है तो लोग उसमें खुद को अच्छे से देखते हैं, पर जब वो शीशा टूट जाता है तो लोग उसमें देखना भी पसंद नहीं करते और उस टूटे हुए शीशे से बच के चलते हैं। सेम इसी तरह से जब तुम्हारा समय अच्छा रहेगा तब तक लोग तुम्हारे साथ रिश्ते निभाएंगे, और जब तुम्हारा समय खराब होगा तो लोग तुमसे मिलना भी पसंद नहीं करेंगे।